कि हां, वो मेरी पहली फ्लाइट थी, और हालत मेरी बड़ी टाइट थी, वो मेरी पहली फ्लाइट थी, और हालत मेरी बड़ी टाइट थी, कुछ डरसा था, कुछ सहमा सा था, कुछ सहमा सा था, पर मेरा वो डर धीरे-धीरे तूर हुया, पर मेरा वो डर धीरे-धीरे तूर ह क्योंकि मेरा एडर कोई और ले गया, क्योंकि वो हूँ तेरी पहली फ्लाइट थी, जब तू नजर आए थी, तेरा यूँ आना और जाना, जैसे तिल को सुकून दे रहा था, मेरे मन में फैली हुई अशांती को शांती दे रहा था, नवाबो के शहर से थी तुम, तो नवाबो के शहर से थी तुम, इसलिए अदब तुम्हारा हिस्सा था, और समसी प्यार से बात करने था, तुम्हारा ये तरीगा था, कुछ यूँ आपका अंदास था, तिल में छुपा सा कोई ख़वाब था, जिसे जीने के लिए आपने उडान भरी थी और उपनी मंजीरों की होच चली थी, जुल्फों की बाते नहीं करूँगा, गौण पर्भाईएगा, जुल्फों की बाते नहीं करूँगा, क्योंकि बाल आपके जूटे थे, लेकि पर्सनलिटी को अधे सुब हो रहे हैं, जुल्फों की बाते नहीं करूँगा, क्योंकि बाल आपके जोटे थे, लेकि पर्सनलिटी को बड़े ही सूट हो रहते, काम करते वद वो लड़ों का आँखों की साले आजाना, उन्हें हलके हाथों से रढा आपका मुः धित्र के काम करते जानों और हवीशा मुस्परा इन सब लंबोगों कैद कर रहा था अपनी आँखुं से शूट कर रहा था तक इन लंगों को यादों में बसा सको, तक आप बाद में मिलो या ना मिलो, पर इन यादों में खुद को आमस्य मिला सको. वो आपकी कानों की बालियां, वो काजब भनियाखे, वो आपके लाल लाल हुरूं से टिकलते शर्थ, वो बातर से बात करते, मेरी शर्थ, सब कुछ एक साथ हो रहा था, और इन लंभों में मैं खुट को खो रहा था, और इन लंभों में मैं खुट को खो रहा था, सब कुछ साफ साफ सा दिख रहा था तो तेरी आवास को सुनने की कोशिश कर रहा तो तुझे बार बार परट कर देखना तुमेरे पास आए फिर तुझे इक्नोर भी करना सारी बदाशी बंते जा रहे तो तुझे में खोते जा रहे ठीए अगर अगर आप ना होती तो शायद यूजह एक्वर्ण रसख़ी एक राम और प्यारल अब शामो में भी ये शाम याद रहेगी जितगी भर ये पहली फ्लाइट की बाते हमेशा साथ रहेगी क्योंकि ये मेरी पहली फ्लाइट थी जब तू नजर आए थी ये तू नजर रहेगी फ्लाइट रहेगी बता दो फ्लाइट कर नोगे 67-0 को अब बता दा दो एक कर दो अग्याद रहेगी अजर नम निर बता हम उज शॉट फाम बता जेता हूं आट गर्ल वस एस पी उसका शॉट फॉट परणा मने बता हूं मैं फोई नाग चाहने जे बस ने ये रिल एक्षपिरेंस अच्योटी मैं पूंपला काई okay so thank you very much this is that thank you